हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैंने नाश्ते में खाया दूध, नट्स और थोड़े चिप्स, घर के थे चिप्स। और फिर मैंने पी कोल्ड कॉफ़ी। दिन मैंने खाया लंच में दाल भात चोखा और दही अचार, बहुत यम्मी होता है। आपको रेसिपी चाहिए तो बता देना। फिर मैंने दोबारा से पी कॉफ़ी। फिर मुझे बाहर जाना था क्योंकि वहाँ से आकर के पिया मैंने थोड़ा ग्लूकॉन डी। फिर मैंने रात के खाने में डिनर में खाया रोटी सब्जी और दाल सैलेड। फिर मैंने सोने से पहले लिया एक गिलास दूध। अगर आपको वीडियो पसंद आई लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बाय।